हेलो गाइज, वेलकम टू माय चैनल। अभी तक आपने टेक्निकल आइडिया चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। अब बेल के आइटम को प्रेस जरूर कर दीजिए, जिससे आने वाली मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे सबसे पहले। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करेंगे, यदि आपका फ़ोन Redmi 6A है तो उसका वॉल्यूम फास्ट कैसे करें। इसके लिए हमें कुछ नहीं करना है, सीधे हमें आ जाना अपन मोबाइल के सेटिंग में। मोबाइल के सेटिंग में आ जाने के बाद दोस्तों हमें सेलेक्ट करना है, यहाँ पर दिया देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर हमें क्लिक करना है दोस्तों। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों हमें कुछ नहीं करना है, यहाँ पर दिया देखिए म्यूजिक गेम मीडिया, इसको हमें दोस्तों एकदम फुल कर देना है। इसका वॉल्यूम हाफ पर है तो हमको इसको फुल कर देना, जिससे हमारे मोबाइल का वॉल्यूम 200 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए हम इसको फुल कर देते हैं। तो इसको हम फुल कर देते हैं, जिससे आपका मोबाइल का स्पीड काफ़ी बढ़ जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।